झांसी सुमित झांसी हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों स्वागत है आपका अमित के इलेक्ट्रॉनिक यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में दोस्तों आप लोग देख के समझ ही गए होंगे कि हमारे इसमें क्या प्रॉब्लम है। दोस्तों वॉल्यूम की प्रॉब्लम है। जब हम वॉल्यूम फुल कर रहे हैं तो उसकी वॉल्यूम आवाज़ बिल्कुल चली जा रही है। दोस्तों क्यों चली जा रही है, किस वजह से चली जा रही है। दोस्तों उसकी प्रिंट वॉल्यूम के कट जाते हैं, इस वजह से चली जा रही है। तो उस वॉल्यूम को चेंज करेंगे सही तरीके से और पूरा इस वीडियो में पूरा प्रोसेस दिखाएंगे। तो इस वीडियो में बने रहें शुरू से लास्ट तक। चैनल पे अगर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन दबा लें, जिससे रिपेयरिंग रिलेटेड काफ़ी वीडियो मिलती रहती हैं। तो थोड़ी सी दोस्तों अगर नॉइज़ आ रही हो तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। तो हमने नॉब निकाल ली और वॉल्यूम को कर लेते हैं हम चेंज। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस प्लेट को खोलेंगे हम और प्लेट को खोल के जो हमारी वॉल्यूम है दोस्तों, आप इसे CD टोन भी बोल सकते हो, 6 पिन की टोन है, टोन भी बोल सकते हो। इसे 6 पिन की वॉल्यूम है हमारी। जिस तरीके से आप इसे मार्केट में आपको अवेलेबल तरीके से मिल जाए उस तरीके से बोल के ले सकते हो, यहाँ दिखा के भी ले सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो हमारी जो टोन है दोस्तों जो हम चेंज करेंगे इसमें 6 पिन वाली, तो CD टोन तरीके से आप बोल सकते हो तो मिल जाएगी। तो हम आपको दिखाते हैं कौन सी है दोस्तों। ठीक है तो हम सबसे पहले हम पुरानी वाली को निकालेंगे। तो उससे पहले हम आपको दिखा देते हैं नई वाली जो हम इसमें लगाएंगे। तो 6 पिन की ये वाली टोन है दोस्तों, जो कि ख़राब हो जाती है, इसके प्रिंट कट जाते हैं। आवाज़ खोलने पर दोस्तों आवाज़ फटने लगती है या रुक जाती है आवाज़। तो उसे चेंज कर लेते हैं फटाफट। तो उससे पहले हम इस पुरानी वाली को निकाल लेते हैं। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले हम जो उसमें वायर छोड़ना है उन वायरों को हटाएंगे, जिससे हमारी आसानी से निकल सके इस टोन। ठीक है दोस्तों, आसानी से निकल सके इसलिए हम इन वायरों को हटा लेते हैं शोल्डिंग पे से। और इन वायरों को वैसे ही लगाना, जब हमारी टोन लग जाएगी, वॉल्यूम लग जाएगी, तो हम इन वायरों को वैसे ही लगाएंगे दोस्तों। ठीक है, और इस चैनल पर रिपेयरिंग से रिलेटेड काफ़ी वीडियो मिलती रहती हैं। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, जरूर विजिट करें। तो दोस्तों इसमें एक ब्रश, दांतों वाले ब्रश की मदद से हम इस शोल्डिंग को हटा देते हैं, जिससे हमारे इसके सारे पॉइंट साफ़ हो जाएंगे और हमारी जो पुरानी वाली वॉल्यूम है जो ख़राब है दोस्तों, टोन है हमारी, आराम से निकल जाएगी दोस्तों। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आएगी इसमें। ठीक है, सारे पिन हमने साफ़ कर लिए सही तरीके से। और अब जो हमारी इसकी मेन पिन है उन पर शोल्डिंग आयरन लगाते हैं और खींच लेते हैं इसे हाथ से, तो हमारी वॉल्यूम ये बाहर निकल जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो ये भी इनमें हल्का हल्का शोल्डिंग रह गया है, तो इन पिनों पे भी लगा लेते हैं। शोल्डर आयरन लगाएंगे और नीचे से खींचेंगे हम, देख सकते हैं आप। तो हमारी इसकी वॉल्यूम जो है आसानी से बाहर निकल के आ जाएगी। ठीक है, तो इससे हमारे अगर हम पिन काट के निकालते हैं या हिला हिला के निकालते हैं तो हमारी ये प्रिंट ख़राब हो जाते हैं। तो काफ़ी अच्छे तरीके से हमने इसकी वॉल्यूम निकाल रखी है, देख सकते हैं आप लोग। टोन निकाल लिया हमने और आपको दिखाने की कोशिश भी करता हूँ, देख सकते हैं आप लोग। ये ख़राब हो गई है, इसके प्रिंट कट गए हैं, लेकिन देखने में ख़राब नहीं लग रही दोस्तों, लेकिन अंदर से जो प्रिंट होते हैं ना इसके, वो कट जाते हैं। इसलिए इसकी खड़खड़ाहट इसमें चालू हो जाती है और इसमें आवाज़ कम बढ़ होना चालू हो जाती है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो उसे हम लगा लेते हैं नई वाली को। और जो हमारी प्रिंट जैसे हैं पॉइंट, उन पॉइंटों में दबा के लगा लेते हैं सही तरीके से। और जो हमारे वॉल्यूम के दोस्तों ये हैं, इसमें पिने हैं, इन्हें दबा लेते हैं, जो हमारी बड़ी वाली पिने हैं दोस्तों। और इन्हें ग्राउंड में शोल्ड हो जाती हैं, ये वैसे ही वैसे शोल्ड कर लेते हैं इन्हें। और सारी शोल्डिंग अच्छी तरीके से करेंगे हम। तो थोड़ा सा पास से दिखाने की कोशिश करता हूँ आपको सही तरीके से। आशा करता हूँ आपको दिख रहा हो दोस्तों, वरना आप अपने यूट्यूब पे अगर देख रहे हैं तो क्वालिटी बढ़ा सकते हैं दोस्तों वीडियो की, देख सकते हैं। तो 4K में वीडियो देने की कोशिश करते हैं दोस्तों हम, आप लोग देख सकते हैं। इसे हम एक एक पिन को आपको दिखाने की कोशिश करते हैं बारीक तरीके से, सही तरीके से, जिससे आपको अच्छे तरीके से दिख सके दोस्तों। तो आप लोग देख सकते हैं, सही तरीके से देख लो और इसे लगा लो दोस्तों। ठीक है दोस्तों, सारी पिनें लगा लेना है हमें। और जैसे हमारे वायर शोल्ड थे उसी तरीके से हमें वायर शोल्ड कर देना है। उसके बाद हम इसकी वॉल्यूम चेक करेंगे कि किस तरीके से हमारी वर्क कर रही है, किस तरीके से हमारी चल रही है। तो फटाफट लगा लेते हैं, इसकी शोल्डिंग कर लेते हैं दोस्तों, देख सकते हैं आप लोग। और चैनल पे कोई भी फेक वीडियो नहीं होती, सारी की सारी रियल वीडियो होती हैं, कोई फेक वीडियो नहीं मिलेगी आपको। जितनी भी रिपेयरिंग की वीडियो मिलेंगी, जो होगा थंबनेल टाइटल में वही दिखाया जाएगा फ्रेंड। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, चैनल पे विजिट करें, एक बार देखें, A to ऑल रिपेयरिंग की वीडियो मिलती हैं। ठीक है, तो वैसे ब्रश की मदद से हमने शार्प कर लिया ताकि कोई प्रिंट आपस में मिला ना रहे। ठीक है दोस्तों, और इसकी नॉइज़ आ रही थोड़ी सी, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा फ्रेंड्स, थोड़ा सा पास का इशू है इसलिए। तो देख सकते हैं आप लोग। तो यहाँ भी शोल्डिंग कर लेते हैं इस वाले वायर को हम। ठीक है, और इस प्लेट को वैसे की वैसे कस के इसे फिट करेंगे। उससे पहले हम इसे चेक कर लेते हैं कि हमारी आवाज़ कट तो नहीं रही। तो हमने लगा लिया, अब इसे कर लेते हैं दोस्तों हम चेक। ठीक है, विश्व
तो दोस्तों हमारी बिल्कुल वॉल्यूम फर्स्ट क्लास काम करने लगी, जिसमें आप लोग नहीं चेंज करिए, हमने अब चेक कर लेते हैं।